छींक तो पलक झपकते में आती है, लेकिन क्या आप जानते हैं, ये आपके जिस्म की सबसे तेज हरकतों में से एक है। जब आप छींकते हैं तो हवा नाक से तकरीबन 160 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से निकलती है, यानी कई कारों से भी तेज। और सिर्फ इतना ही नहीं, एक छींक में 1 लाख से ज्यादा जरासीम फिजा में फैल जाते हैं और ये 8 मीटर तक जा सकते हैं। तो अगली बार बगैर मुंह ढांपे छींक मारने से पहले सोच ले, आप एक जरासीमी मिसाइल लॉन्च कर रहे होते हैं। ऐसी मजीद जबरदस्त बॉडी फैक्ट्स के लिए अभी सब्सक्राइब करें।